बॉलिवूड अभिनेता सैफ अली खानवर एका अज्ञातानं घरात घुसून चाकून हल्ला केल्यानं एकच खळबळ उडाली जखमी सैफवर रुग्णालयात उपचार सुरू आहेत तर मुंबई पोलिसांसह गुन्हे शाखा हल्लेखोराचा शोध घेतायत पण या जीवघेण्या हल्ल्यावरून नवीनच प्रश्न उपस्थित झालेत ज्येष्ठ अभिनेते रजा मुराद यांनी हा हल्ला म्हणजे हत्येचा प्रयत्न होता का असा सवाल उपस्थित केल्यानं सगळ्यांचे कान टवकारले त्यांचं नेमकं काय म्हणणं आहे पाहूया या व्हिडिओतून सैफ अली खान घुसून अज्ञात व्यक्ति ने हल्ला फिल्म इंडस्ट्री खड़बल उड़ा सैफ अली का सासा सवाल ज्येष्ठ अभिनेत रजा ताजुब की बात यह है कि जिस बिल्डिंग में वो रहते हैं वहां सिक्योरिटी बहुत ही सक्षम है तीन चार की सिक्योरिटी है जहां आपको रजिस्टर पे साइन करने होते हैं आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना होता है आपको हस्ताक्षर करने होते हैं और सीसीटीवी कैमराज भी लगे हुए हैं, और क्योंकि एक सेलिब्रिटी का घर है तो सुरक्षा तो उसकी भी अपनी होगी अपने घर में इन तमाम सुरक्षाओं के बावजूद वो हमलावर कैसे पहुंचा फ्लैट के अंदर अब मैं उसे चोर कहूं या मैं उसे हमलावर करू कहू ये कहना मुश्किल है उसकी नीयत क्या थी वहां जाने की वो सिर्फ चोरी करना चाहता था या उसका इरादा हमला करने का था और वो भी जानलेवा हमला करने का था तो जब तक वो पकड़ा नहीं जाएगा तब तक ये बातें सामने नहीं आएंगी लेकिन यकीनन पकड़ा जाएगा मुंबई पुलिस जो है वो बहुत बहुत सक्षम है वो और वो और तो तो जाएगा पुढे असंही म्हणाले की जर व्यक्ती केवळ चोरीच्या उद्देशाने आला असता तर पकडलो गेलो म्हणून पळून गेला असता पण ज्या प्रकारे त्यानं सैफ वर जीवघेणी वार केले त्यामुळं हा केवळ हल्ला नसून हत्येचा प्रयत्न असल्याचा संशय मुराद यांनी व्यक्त केलाय ले। बहुत ही बाद जो है ये गंभीर है उसका इरादा अगर चोरी करने का होता चोर जो होता है वो तो बहुत ही उसका छोटा दिल होता है चूहे जैसा दिल होता है उसका मकसद चोरी करके भागना होता है पकड़े जाना नहीं होता और अगर वो चोरी कर लेता है तो फिर वो रुकता नहीं है मुकाबला नहीं करता है वो भाग जाता है लेकिन जिस तरीके से मुकाबला किया गया जिस तरीके से छह चाकू के वार किए गए जिस तरीके से आ, उसकी स्पाइन तक घाव पहुंचे हैं तो ये ये भी हो सकता है कि उसका इरादा जो है वो हत्या का हो और अगर हत्या का इरादा था उसका तो इसके पीछे कौन है कौन करवाना चाह रहा है ये सारी बातें जो हैं ये ये आएंगी यकीन आएंगी मैं यकीन के साथ कह सकता हूं लेकिन ये समस्या जो है ये सिर्फ फिल्म वालों की ही नहीं है बल्कि ये समस्या हर देशवासी की है उसे सुरक्षा चाहिए उसे यावेळी बोलताना रजा मुराद यांनी अशा प्रकारे हल्ल्याची भीती सतत फिल्म इंडस्ट्रीला असते असंही म्हटलंय यात राकेश रोशन यांच्यावर गोळीबार फिल्म निर्माते मुकेश दुग्गल यांची हत्या अशा घटना त्यांनी नमूद केल्या आता पोलीस तपासात सैफर झालेल्या हल्ल्याबाबतची माहिती समोर येईलच पण तुम्हाला काय वाटतं काय कारण असेल कमेंट करून नक्की सांगा आणि लोकमत डॉट ला सबस्क्राईब करा धन्यवाद